Hello student of 10th class. In this video I am going to start your new chapter of economy. Second chapter, as you know that in first chapter development we have studied about the different aspect of development. In this chapter we will try to understand occupation and economic activities and their classification. Okay, as if you are looking in your textbook you can find there that sector of the Indian economy. Sectors of Indian economy, first to classify them, let's start something. Try to look around. So if you look around you, then you can find that actually everyone want to earn money. Every people want to earn money. And to get money, they have to do something. If you look around you and try to look around you, that around you and even around us, me, we are looking, people of society are engaged in various economic activities. In first chapter, maybe I told you that what is economic activities and what is non-economic activities. That's purpose is earning money is called economic activities. Suppose that I am teaching you for money, for my livelihood, this is my economic activity. And if I am teaching my brother and sister, that's not economic activity because I'll not get back money. तो आप चारों तरफ अगर देखोगे तो आपको कई लोग अलग अलग कामों में लगे रहेंगे. Some are selling vegetables on road street and some has open a shop and some are engaged in teaching activities. और कहीं पर कोई प्रोडक्शन कर रहा है, कहीं पर कोई किसी को सर्विस दे रहा है, तो कहीं कुछ कर रहा है, सभी लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं. एक्चुअली इकोनॉमी जो है वो तो अंडरस्टैंड ये करने वाले मनी एंड इनके फंक्शन को और लोगों की इकोनॉमिक एक्टिविटीज को करने वाली चीज़ है. तो हम इसकी एक बेहतर स्टडी करने का हम कैसे करें? How can we understand these economic activities to understand economy, to development of economy? Then we have to classify them. But first, suppose, when you observe around you, try to observe student, if you are residing in village area, try to observe in village activities, rural activities, rural occupations. And if you are in urban area, try to observe urban activities, urban peoples, in which activities they are engaged. Okay, after observation, after your research, you will find some are directly engaged with nature. ओके, सपोज एक फार्मर है और फार्मर किस कृषि एग्रीकल्चर काम कर रहा है, तो वो किस किस में जुड़ा हुआ है, वो किस रॉ मेटेरियल को यूज कर रहा है, एग्रीकल्चर से. ठीक है, कुछ लोग डायरेक्ट नेचर से जुड़ करके काम करेंगे, यानी दे आर टोटली एंगेज विथ नेचर. लेट्स टेक एग्जाम्पल ऑफ कॉटन. For production of cotton, farmer are mainly depend on agriculture, land, soil, precipitation, these all the things. Okay, they are totally किस पर depend हैं वो? Precipitation और इन सब चीज़ों पर depend है. ठीक है, अब ऐसी चीज़ें जो direct nature से जुड़े हों या उनको produce करने के लिए हमें primary जो चीज़ों को use करना पड़े. ठीक है, तो वो ऐसे सेक्टर में जुड़े हुए लोग हैं वो कहलाएंगे. तो दे आर इन एंगेज इन प्राइमरी सेक्टर. पर मुझे लगता है कि आपको हम ऐसे बता देता हूँ डायरेक्ट, अगर हम उनको क्लासिफाइड करें तो वो तीन सेक्टर को, उनकी एक्टिविटीज को हम क्लासिफाइड करें, इफ वी क्लासिफाइड देम, तो सम आर प्राइमरी सेक्टर, जिनको हम प्राइमरी सेक्टर कह सकते हैं, सेक्टर, एंड दे सेकेंडरी सेक्टर
secondary and tertiary. Tertiary sector. There are three sector of economy. It be classified their activities. Primary sector, it means agriculture. Agriculture, fishing, dairy, or other related agriculture. ठीक है. These all activities are related to direct nature. So, of these activities, this sector is called primary sector. अब इसको क्योंकि डायरेक्ट ये मेन इसमें जो वर्क होता है एग्रीकल्चर होता है, इसलिए एग्रीकल्चर सेक्टर भी इसको कहते हैं. इसको क्या कहते हैं? एग्रीकल्चरल सेक्टर कहते हैं. ठीक है, एग्रीकल्चर सेक्टर भी इसको कहते हैं. ओके. अब यहाँ से अब अगर आप सोचो कि इफ यू ऑब्जर्व अगेन, सम पीपल आर इंगेज्ड इन प्रोसेसिंग ऑफ रॉ मटेरियल फ्रॉम नेचर. जैसे आप मान लीजिए कोई जूता बना रहा है, कोई जूते की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, कोई चिप्स की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, कोई कपड़े की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, कोई पेन बना रहा है, कोई कॉपी बना रहा है, कोई मोबाइल मैन्युफैक्चर्ड है, ये पेन जो है मैन्युफैक्चर्ड है, म्यूजिक माइक मैन्युफैक्चर्ड है, बटन जो है मैन्युफैक्चर्ड है, तो इसमें जितने भी लोग जुड़े हुए हैं ऐसी एक्टिविटीज में, ये पूरा सेक्टर जो मैन्युफैक्चरिंग करता है, जो इंडस्ट्रियल प्रोसेस करता है, वो क्या हो जाएगा? सेकेंडरी सेक्टर. मतलब इसमें मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन ऑफ गुड्स आएगा. ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ मैन्युफैक्चर्ड गुड्स. ओके, गुड्स. तो इसको इंडस्ट्रियल, चूंकि ये पूरी काम ज़्यादातर इंडस्ट्रीज में होता है, तो इसको इसके लिए क्या कहते हैं? इंडस्ट्रियल सेक्टर कहते हैं. ओके, इंडस्ट्रियल सेक्टर. यानी आपको पहले तो लोग जो आपके इकोनॉमिक एक्टिविटी जो लोग कर रहे हैं वो या तो प्राइमरी सेक्टर, इसका मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर में होंगे, खेती बाड़ी से लगे होंगे, डायरेक्ट नेचर से लगे होंगे, माइनिंग से लगे होंगे, ये सब चीज़ से लगे होंगे. दूसरे होंगे जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे होंगे. ठीक है, अब तीसरा आता है टर्शियरी सेक्टर, जो है तृतीय क्षेत्र. ये कोई गुड्स एंड सर्विस मैन्युफैक्चर नहीं करते हैं, बट दिस सेक्टर प्रोवाइड्स अदर ऑल सेक्टर एंड हेल्प्स. ठीक है, इसको हम सर्विस सेक्टर कहते हैं. सर्विस सेक्टर है. ठीक है, सर्विस सेक्टर मतलब सेवा क्षेत्र. क्यों सेवा क्षेत्र? क्योंकि आप सोचिए कि व्हेन एनी रॉ मटेरियल ऑब्टेन फ्रॉम नेचर, तो प्राइमरी में उसको ट्रांसपोर्टेशन की आवश्यकता होती है. फ्रॉम प्राइमरी सेक्टर सेकेंडरी सेक्टर में जाने के लिए, रॉ मटेरियल को मैन्युफैक्चर करने के लिए फैक्ट्रियों में जाने के लिए हमें ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन की ज़रूरत होती है. कम्युनिकेशन की ज़रूरत, डील की ज़रूरत, एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत, फाइनेंस की ज़रूरत, ये सब ज़रूरत ऐसी चीज़ें हैं जो कोई चीज़ प्रोड्यूस नहीं करती हैं, बल्कि हमें क्या करती हैं? सेवा देती हैं. ठीक है, तो ये सभी एक्टिविटीज वो सेक्टर विच डू नॉट प्रोड्यूस गुड्स डायरेक्टली ए मैन्युफैक्चर्ड गुड्स, बट प्रोवाइड सर्विसेज टू अदर सेक्टर एंड अदर पीपल. सपोज आई एम टीचर, आई एम प्रोवाइडिंग सर्विस, आई बिलोंग फ्रॉम सर्विस सेक्टर. एडमिनिस्ट्रेटर, इंजीनियर, डॉक्टर, कम्युनिकेशन, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन, दीज ऑल आर एग्जाम्पल ऑफ सर्विस सेक्टर. ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, टीचर, या टीचिंग आप कर सकते हैं, टीचर, डॉक्टर, ETC. ठीक है, ये सब जितने भी हैं ऐसी चीज़ें
जो सर्विस देती हैं, दे आर बिलोंग फ्रॉम सर्विस सेक्टर। अब इस तरीके से हम आपको एक इंट्रोडक्शन दे दिया जो फर्स्ट आपका डायमेंशन था कि सेक्टर ऑफ इंडियन इकोनॉमी, इफ वी ऑब्जर्व अराउंड अस देन वी कैन फाइंड दैट पीपल आर एंगेज्ड इन वेरियस एक्टिविटीज एंड इफ वी ट्राई टू अंडरस्टैंड देयर एक्टिविटीज वी कैन वी शुड क्लासीफाई देम एंड वी क्लासीफाइड देम इंटू थ्री कैटेगरी, थ्री ग्रुप्स। फर्स्ट दे आर एंगेज डायरेक्टली नेचर एंड नेचुरल थिंग्स, देयर एक्टिविटीज आर डायरेक्टली नेचर नेचुरल, तो दे आर दैट इज प्राइमरी सेक्टर, आल्सो कॉल्ड एग्रीकल्चर एंड रिलेटेड सेक्टर। सेकेंड जिसमें मैनुफैक्चरिंग होता है, इंडस्ट्रियल वर्क होता है जहाँ पर कुछ चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं, मैनुफैक्चर्ड चीज़ें जो भी हम यूज कर रहे हैं वो सेकेंडरी सेक्टर है, और टर्सरी में इट मीन्स प्रोवाइडिंग सर्विस सेक्टर। ओके स्टूडेंट, इन नेक्स्ट वीडियो वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड देयर कंपेरिजन। ओके थैंक यू।